अपने ऊपर डाले रखें। ये तर्जुमा किया गया है इस वर्ड जिला हिन्ना का ठीक है अब हम सबसे पहले ये देख लेते हैं कि असल में जिलबाग जो है या जिलाबी भी, भी हिन्ना जो है ये वर्ड किसी सिले हुए कपड़े की तरफ इशारा करता है या फिर चादर के बारे में बात की जा रही है यहाँ पर तो इसके लिए हम गूगल में सर्च करते हैं यहाँ पे देखते हैं जिलबाग जो कि आमतौर पर यूज होता है पहनने के लिए ओके okay, जलबाब यहाँ पर जलबाब में फेस कवरिंग नहीं है बहुत सारे ऐसे आप एग्जाम्पल्स यहाँ पर देख सकते हैं जिनमें फेस कवरिंग जलबाब के अंदर शामिल नहीं है जलबाब फॉर मेन क्योंकि आदमी भी इसको पहनते हैं तो देखते हैं कि वो किस तरह का गारमेंट है और ये सिला हुआ मालूम पड़ रहा है यहां पर ये यह आदमीओं के लिए जलबाब है और इमेजेस में देखते हैं ये जलबाव है कॉटन जलबाव फॉर मेन यहाँ पे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे जलबाव मेन ये मेन के लिए जलबाव जो हैं सारे यहाँ पर अवेलेबल और किसी के ऊपर भी हेड कवरिंग नहीं है और पहने हुए कपड़े को ये है लेकिन ये फिर मतलब जैसे जैसे फैशन तरक्की करता है चीज़ें तरक्की करती हैं तो फिर इस तरह की चीज़ें भी आप जैसे टोपी बुरका पहले तो नहीं था लेकिन बाद की ईजाद है क्योंकि उसके अंदर फिर चेहरा कवर करने के लिए खास तौर पे उसको डिजाइन किया गया ये सारे अब आप जलबाब की एग्जांपल्स देख सकती हैं। क्योंकि जलबाब आपसे पहले भी पहने जाते रहे हैं मतलब बहुत सदियों पहले से अरबों का रिवा, जो रिवायती लिबास है वो यही था तो आदमी भी पहनते थे और औरतें भी पहनती थी और जलबाब जो है वो एक लंबा एक सिला हुआ कपड़ा है जो पैरों तक कम से कम कवर करता है बॉडी को और मोस्टली ये कपड़ों के ऊपर से पहनने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके अलावा ये जलवाब आदमियों के लिए जो यूज हो रहा है इसके अंदर हेड कवरिंग शामिल नहीं है क्योंकि इसके अंदर हेड कवरिंग शामिल नहीं है तो फिर जो ख़वातीन पहनेंगी उसके अंदर हेड कवरिंग या फेस कवरिंग शामिल नहीं है और अगर आप चेहरा और सर छुपाने की बात करें तो उसका हुक्म हमें सुरन नूर की आयत नंबर इकतीस में मिलता है और जलबाव एक ऐसा लिबास है जो शोल्डर से लेकर पैरों तक होता है और जहाँ तक तो खिमर का ताल्लुक है वो तो ऑलरेडी खवातीन ले रही थी लेकिन फिर बाद में सुरन नूर के अंदर उस बात का हुक्म हुआ कि आप उसको अपने गिरे बान्ध पर डालें बजाय इसके कि सर के पीछे उसको भेंग दें टीचर नुमानली खान की वीडियो मेरी प्लेलिस्ट के अंदर मौजूद है आप उसको वहाँ पर देख सकते हैं वहाँ से आपको इस चीज़ के बारे में पता चल जाएगा कि खिमर का हुक्म या खिमर क्या है और कैसे इसको लेने के लिए पुराने पाक में कहा गया सुरा नूर के अंदर अच्छा अब हम ये तो हमने देख लिया कि जलवाब जो है वो एक ऐसा गारमेंट है जो आदमी और औरतें और दोनों पहनते हैं और आदमियों और औरतों और के लिए अगर इसको देखा जाए तो इसके अंदर सर का ढकना या फेस का ढकना इसके अंदर शामिल नहीं है और फिर दूसरी बात यहाँ पे इसी आयत के अंदर हम देखते हैं वो ये कि यहाँ ये लिखा है कि उसमें से लटका लें अपने ऊपर आमतौर पर जब हम ये कहते हैं ना कि अपने ऊपर डाल लें अपने ऊपर लटका लें तो इसके अंदर आमतौर पर सर शामिल नहीं होता फेस शामिल नहीं होता अब इससे मेरी इस बात से ये हरगिज मत निकाल लिया जाए कि मैं ये कह रही हूँ कि सर ढकना जो है वो साबित नहीं है सर ढकना जो है या बालों को कवर करना वो पर्दे का हिस्सा नहीं है मैं ये हरगिज़ नहीं कह रही हूँ वो सरा नूर की आयत में ऑलरेडी हुक्म मौजूद है और सर को कवर करना ही करना है सिर्फ हाथ और चेहरा खुला रखने की इजाज़त है अच्छा अब यहाँ पर ऊपर डालने से बाजू का तो हम कहते हैं कि अपने ऊपर कंबल ले लो तो उसमें ये नहीं हिदायत दे रहे होते हैं कि आप अपने मुंह पे भी ले लो और अगर हमने कहना होता ना कि आप अपने सर पे या सर या मुंह को कवर कर लें तो हम कहते हैं कि आप अपनी चादर को अपने मुंह पे ले लें या अपने सर पे ले लो अपनी चादर सर्दी से बचने के लिए तो इन हिदायत के ऊपर गौर करते हुए अगर देखें तो युदनीना अलई न से आप ले लें अपने ऊपर और यहाँ पर फेस के बारे में बात नहीं की गई और यहां पर यह भी नहीं समझ में आ रहा कि ये हिदायत इस तरह से दी गई है कि सर से लेके पैरों तक तो एक चीज को लटका लिया जाए अच्छा अब इसको मजीद हम आ, कुछ पॉइंट्स हैं उनके ऊपर गौर कर लेते हैं मजीद इसको समझ लेते हैं डिटेल के साथ ये तो इसको तो हम कहेंगे नकाब, ये जल्दाब इसको हम कहते हैं खिमर। इन चीज़ों को उनका नाम उनकी खसूसियात के हवाले से दिया जाता है जैसे खिमर की बात की तीज़, जैसे टीचर नुमानली खान ने एक्सप्लेन किया कि सर और गर्दन तक का कुछ स्पेसिफिक हिस्सा पीछे से घोड़े की जो फर होती है वो कवर रही होती है और इसी तरह से अगर हम ख़ी के ख़ैम की बात करें तो उसको गिरेबान पर डालने के लिए कहा गया तो यानी कि वो एक स्पेसिफ़िक लेंथ तक आना चाहिए और उसको हम फिर खैमर कहेंगे जो मुसलमान खातन के लिए राइज है अगर हम नकाब की बात करें तो नकाब की स्पेसिफ़िकेशन ये कि वो फ़ेस कवर करता है लेकिन आंखें खुली छोड़ देता है नकाब और अगर इसी तरह से हम बात करेंगे कि टोपी उड़ की तो इसके अंदर आंखें भी खुली नहीं छोड़ी जाती और ये इसकी अलग से स्पेसिफिकेशन है और जलबाब की बात करें तो वो उसके लिए सर के ऊपर कवर करने के लिए कुछ भी मौजूद नहीं है और उसके अलावा जो लिबास है वो शोल्डर से लेके पैरों तक का है और ये इसकी लेंथ है और इसका ढीला ढाला होना इसकी खसूसियत है इसकी जो खसूसियात है वो सारी उसको मिला के ये जल्बाग कुरान पाक के अंदर खमर का वर्ड इस्तेमाल हुआ है जल्बाग का वर्ड इस्तेमाल हुआ है और इन दोनों के ही ओढ़ने और पहनने की बात की गई है सबसे पहला सवाल जो यहाँ पर पैदा होता है वो ये जिसको मैं पहले जिक्र कर चुकी हूँ अपने ऊपर डालने से मुराद अपने ऊपर डालने की जो हिदयात हैं अमूमन शोल्डर तक का हिस्सा कवर करने के लिए ही होती हैं और अगर कहीं सर पर डालने या कहीं के चेहरे पर डालने तो वो एक अलग हिदायत होंगी पर जिक्र किया गया है एक अगर बिलफर्ज ऐसी चीज का और सुरा नूर में जिक्र किया गया है ऐसी चीज का एक ही वक्त में दोनों आयात क्योंकि एप्लीकेबल हैं तो फिर ये वाली चादर और ये वाली चादर वैक वक्त कैसे और क्यों लेनी चाहिए दूसरी बात ये कि यहाँ दो तरह की चादर का कॉन्सेप्ट क्यों दिया गया जबकि कुरान पाक में कोई भी चीज़ दोहरी राय नहीं रखती हर आयत दूसरी वाली आयत को कॉम्प्लीमेंट करती है दो तरह की चादर का तस्वुर फिर क्यों है और इसकी वजह क्या है तीसरा सवाल जो यहाँ पर इस कॉन्सेप्ट को लेके क्योंकि हम पहले सुरह नूर की आयत से ये बात जान चुके हैं कि वो घर के अंदर और ये घर के बाहर के पर्दे के अहकाम नहीं है ये जो पर्दे के अहकाम हैं इसके अंदर डिटेल नहीं है वो डिटेल अहकाम हैं इसके अंदर महरम और नामहरम की तफरीक नहीं है और बाकी सारी बातें इसके अंदर काम है और जो सुरनूर की आयत है उसके अंदर सारी बातें डिटेल से आपको बता दी गई हैं और चलने तक का तरीका आपको बता दिया गया कि आपने ना महरम या तौर पर जब चलना है तो किस तरह से चलना है अब अगर हम चले फ़र्ज़ कर लेते हैं कि जो अल्लाह ताला ने कहा हुक्म दिया कि चादरें अपने ऊपर से लटका लें और वो ये वाली चीज़ जो है वो सामने आती है तो अगर इस तरह का बुरका लेने के की बात की जाए तो क्या लगता है कि आज के तेज़ रफ्तार वक्त के अंदर ख़वातीन के लिए ये आसान काम है कि वो इस तरह के पर्दा के साथ घर से बाहर मूव करें इसकी एग्जांपल्स देती हूँ इस तरह से कि आमतौर पर जिन लड़कियों ने चेहरा कवर नहीं भी किया होता चेहरा कवर नहीं किया होता वो वाली खातिन जब रोड पर एक्सीडेंट का शिकार होती हैं तो हमारे मर्द हजरात ये कहते हुए पाए जाते हैं कि इनको तो समझ नहीं आती इनको तो दिखाई नहीं देती इतनी बड़ी चीज आ रही है और ये वो फ्लां फ्लॉँ अगर वो इस तरह का पर्दा करेंगी तो कितनी फीसद चांसेस हैं कि खातन इस तेज़ रफ्तार वक्त में एक्सीडेंट और हादसा का शिकार होने से बच जाएंगी और दूसरी बात ये कि अल्लाह तला ने चेहरे पर आंखें लगाई हैं तो आंखें तो देखने का काम करती हैं तो क्योंकि आंखें देखने का काम करती हैं तो इसलिए उनको खुला रखना फितरत के करीब है और फिर सवाल अगर आंखों के खुला रखने की बात करें तो फिर सवाल यह पैदा हो जाता है कि अगर अल्लाह ताला ने इस तरह के परदे का हुक्म दिया है इस तरह के तो फिर उसके अंदर हम क्यों गुंजाइश निकालें आंखें खुली छोड़ने की जैसा कि हम आमतौर पर यह कहते हैं ना कि चेहरे का नकाब फर्ज है तो फिर हम गुंजाइश क्यों निकालें गुंजाइश क्यों निकालें आंखें खुली छोड़ने की आखिर अगर हम दीन को इस्लाम को कामिल दीन मानते हैं तो फिर हमारे लिए ये गुंजाइश नहीं होनी चाहिए कि फिर हम इस तरह का पर्दा करें फिर हमारे लिए ज़रूरी ये होना चाहिए कि हम इस तरह का पर्दा करें और क्योंकि इस तरह का पर्दा सिर्फ चौदह सौ साल पहले तक के लिए नहीं था अब के लिए भी है उस वक्त तेज़ रफ्तारी नहीं थी इस वक्त ख़वातीन घर से बाहर भी निकलती हैं बहुत सारी ज़रूरियात के काम करने होते हैं तो उनके लिए आंखों का कम से कम खुला रखना बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट है और अगर हम आंखें खुली रखेंगे तो फिर ये नकाब वाली बात क्योंकि कुरान पाक में नहीं की गई तो फिर आंखें खुली छोड़ने की यहाँ पे इजाजत भी नहीं दी गई छूट भी नहीं मालूम पड़ रही कहीं पे तो फिर हम कैसे एक चीज को अपनी मर्जी से गुंजाइश हम निकाल लेंगे उसके अंदर तो ये बात यहाँ पे ये क्वेश्चन पैदा होता है उसके अलावा इसके अलावा अब यहाँ पर एक और बात का जिक्र इसके ऊपर अब हम गौर कर लेते हैं यहाँ पर जिक्र किया गया है कि ये इस ये इससे ज्यादा नज़दीक है कि वो पहचानी जाए तो उन्हें सताया ना जाए अब यहाँ पर सताया ना जाने का मतलब आमतौर पर हम ये सुनते हैं बहस करते हुए जब चेहरे के पर्दे के बारे में बात होती है तो कहते हैं कि इसलिए ताकि उनके बारे में ये पता चल जाए कि ये मुसलमान औरतें अब अगर हम इस वक्त पाकिस्तान में या इंडिया में या कहीं पे भी देखते हैं कि खातिन पाकिस्तान को छोड़े वो तो एक मुस्लिम मुल्क है बाहर के ममालिक में अगर देखें कि खवतिन ने हिजाब पहना तो उनको तो बाकायदा ज्यादा सताया जाता है और जो खुतन यहाँ पाकिस्तान के अंदर हैं वो उन्होंने सर से लेकर पैर तक अपने आप को कवर किया तो उसके बावजूद भी वो हरास की जाती हैं तो फिर इसमें ये सताया ना जाने वाली बात जो है उसको हमेशा मा के जो पॉइंट ऑफ व्यूज़ हैं उन्होंने क्वेश्चन मार्क के लिए ही छोड़ा है यहाँ पर सवालिया निशान ही बस छोड़े हैं इसका जवाब नहीं दिया अभी तक किसी ने यहाँ पर अब अगर आप इस आयत का हवाला लें और पहुँच जाएं उस वक्त के ऊपर जहाँ पर ये आयात नाजिल की गई थी जहाँ जहालत और इस्लाम दोनों एक टाइम पे एग्जिस्ट करते थे उस वक़्त सारे लोग तो पर्दा नहीं कर रहे थे बहुत सारे लोग तो इस्लाम के खिलाफ भी थे बहुत सारे लोग इस्लाम को कबूल कर रहे थे और इस्लाम का तरीकाकार अपना रहे थे तो क्योंकि जमाना जहलीत के टाइम पे जब लोग इंतहाई जहालत का शिकार थे उस वक़्त इस्लाम आया तो वहाँ पर लोगों की जो पहनने और ओढ़ने और फैशन के जो रिवाज होंगे वो किस किस्म के होंगे जैसे कि आज भी हम देख सकते हैं कि जो मुमालिक गैर मुस्लिम ममालिक हैं वहां पर फैशन और ट्रेंड के नाम पे किस किस्म के बेहुदा लिबास जो हैं वो राइज हैं तो कंपेयर करें अब उस वक्त में उस तरह का लिबास पहनने वालियों में अगर ख़वातीन अपने आप को प्रॉपरली कवर करेंगी सर से सॉरी शोल्डर से लेकर पैर तक अगर उन्होंने वहां पर ख़वातीन इस किस्म का लिबास दिलबाग ढीला ढाला लूज गारमेंट और साथ में इस तरह से खिमर जैसा दुपट्टा ओढ़ा हुआ होगा तो यकीन वो पहचानी जाएंगी उन खातिन से काफी डिफरेंट मालूम होंगी और उनको अप्रोच करने के वक्त एक आदमी को ये समझ में आएगा कि ये इस तरह से अपने आप को जाहिर नहीं करी है तो इसका ये हरगिज़ मतलब इसका यकीन यही मतलब है कि ये ना महरम हजरात से कांटेक्ट करना नहीं चाहती क्योंकि इसने अपने आप को कवर किया हुआ इससे ये मुराद है इससे ये हरगिज मुराद नहीं है कि आपके बारे में पता चल जाए आप मुसलमान औरतें और फिर आपका एहतराम किया जाए आप और अगर ऐसा होता तो फिर यहाँ मुसलमान मर्दों में मुसलमान औरतें इतनी क्यों तंगी का शिकार होती अगर ऐसी ही बात थी तो असल बात जो थी वो यही थी और देखने में भी यही आता है कि जो ख़वातीन जब इस एक ढंग का पर्दा करती हैं अपने जिसम को अच्छे तरीके से कवर करती हैं तो मोस्टली लोग उनको उस नजर से नहीं देखते जो दूसरी तरह का पर्दे करने वाली खातन को देखते हैं और एक ही सिर्फ तबका है जो इस तरह की हरकतें करता है जो कवर की हुई खातन को भी जो हद से ज्यादा बढ़ने वाले लोग हैं उसके अलावा ऐसी खातन जिन्होंने अपने आप को अच्छे तरीके से कवर किया होता है उनको लोग नहीं देखते और ना ही उनके बारे में इस तरह की मतलब उनसे इस तरह का इंट्रैक्ट करने की कोशिश करते हैं यहाँ पर एक और गलत फहमी जो आमतौर पर हर एक में पाई जाती है और ख़ैर ये बहुत सारी और चीज़ें ऐसी हैं जो तो डिटेल में डिस्कस की हैं वो लॉन्ग वीडियो के अंदर आप देख सकते हैं इसके अंदर हर चीज़ को क्योंकि फोकस करके एक एक आयत के ऊपर डिस्कस किया जा रहा है तो फिर यहाँ पर सिर्फ इसी टॉपिक से स्टिक रहना पड़ेगा तो यहाँ पर नफसियाती नुतः नज़र से बात क्योंकि नहीं हो रही लेकिन छोटी सी बात एक यहाँ पर ऐड कर दूँ कि जिसम और चेहरा दोनों में दो अलग तरह की अट्रैक्शन होती है बॉडी आपको ऐसे बॉडी से फौरी तौर पर जो हार्मोनल चेंज आता है वो डिफरेंट होता है जो चेहरे के साथ आता है तो चेहरे की अट्रैक्शन बॉडी की अट्रैक्शन से डिफरेंट होती है और इसीलिए चेहरे की बजाय बॉडी को कवर करने और बॉडी की तरफ नजर ना करने का हुक्म है वैसे तो आपको चेहरा भी नहीं देखना चाहिए शुरुआत तो फिर वहीं से होती है इसीलिए आपको नज़र के पर्दे का हुक्म दिया गया है वरना नज़र के पर्दे के हुक्म की जरूरत नहीं थी अगर आपने ख़्वीन ने चेहरा ही कवर करना था कुछ और छोटे छोटे पॉइंट्स हैं उसको लॉन्ग वीडियो के अंदर डिस्कस किया जाएगा और उम्मीद करती हूँ कि आप जरूर उसको भी देखेंगे और इस चेहरे के पर्दे के कॉन्सेप्ट को मुकम्मल तौर पर समझने के लिए वहाँ से आपको मदद मिलेगी तो जो ये फोर्थ इसके अंदर पॉइंट था वो ये कि पहचानी जाए और सताई ना जाए क्योंकि उन्होंने अपना लिबास उन खातन से डिफरेंट रखा हुआ है कि जो उस वक्त के टाइम पर मौजूद है आज के वक्त में भी ऐसा ही है आज के वक्त पे आप देख लें जो खातन अपने आप को कवर करके अपनी नज़र की हिफाजत करके चलती हैं उनको बन कम मसाइल सामने आते हैं बस वही लोग उनको तंग करते हैं जो हद से ज़्यादा भरने वाले हैं अदरवाइज जो एहतराम करने वाले हैं वो या थोड़े से खुदा का खौफ रखते हैं थोड़ा बहुत तो वो आपको तंग नहीं करते हैं मेरा uh, इसमें पर्सनल एक्सपीरियंस है क्योंकि एक टाइम था, था। जब मैं पर्दा नहीं करती थी मतलब नकाब नहीं करती थी प्रॉपरली गाउन वगैरह नहीं पहनती थी सिर्फ चादर लेती थी फिर उसके बाद मेरा एक्सपीरियंस है कि मैंने बहुत अच्छे तरीके से कवर किया इवन के कि आईज बहुत ढकना शुरू कर दी और फिर लाइक ये जो हम टोपी बुरका टाइप एक चीज़ है इसको भी मैंने फॉलो किया और इसकी वजह से ट्रक के अंदर बजते बजते बची वरना इस वक्त मैं यहाँ पे बोल नहीं रही होती ऊपर पहुंची हुई थी अल्लाह ताला ने मुझे बिचा लिया वहां से तो ये इस तरह के पर्दे की बदौलत था तो फिर इसको मैंने थोड़ा सा आंखें आंखों को खुला रखना शुरू किया तो थ्रू आउट द लाइफ क्वेश्चन ही रहे हैं पर्दे को लेके और अब जबकि मैं चेहरा कवर नहीं करती हूँ तो अब भी बहुत सारी चीजें हैं जिनको मुझे इस तरह से थ्रू आउट द लाइफ समझने में आसानी हुई और चेहरे का पर्दा हटाने से कोई जमीन आसमान का फर्क नहीं पड़ा कम फर्क पड़ा क्यों पड़ा

जाब की थ्री के अंदर ये बात रही है कि ए नबी की हो तुम और औरतों के जैसी नहीं हो यानी कि नबीम की बेगमात आम खातिन के जैसी नहीं थी उनमें और आम औरतों में फ़र्क है इसके हाईलाइट करने का मकसद ये है कि आमतौर पर हिजाब की जो आयत है वो भी खासतौर पर नबी ग्रीन सलील वसलम की बेगमात के लिए थी और उसको मिक्स कर दिया जाता है हर बार और ये कहा जाता है कि अगर वो अपने आप को छुपाएंगी तो आप कौन होती हैं कि आप इस तरह से ना करें और बहुत सख्त अल्फाज में बहुत बुरे तरीके से बहुत सारे लोगों को मैंने इस चीज़ को बयान करते हुए सुना है क्योंकि अब महातुलमोम नाम औरतों की तरह नहीं है तो उनके लिए हिजाब का जो हुक्म है आयत नंबर फिफ्टी थ्री के अंदर यहाँ पर आयत नंबर फिफ्टी के अंदर अगर हम देखें तो यहाँ पर हिजाब का जिक्र किया गया है और कहा गया है कि जब उनसे उमहतुल मोमिनीन से आपको कुछ मांगना हो तो पर्दे के बाहर से मांगो क्योंकि उमहतुल मोमिनीन आम औरतों की तरह नहीं है तो इसलिए जब उनसे कोई चीज मांगनी हो तो पर्दे के बाहर से मांगो हिजाब से वही हिजाब तो ये किसके लिए ये खास है नबी करीम सेगमात के लिए ये आम औरतों के लिए नहीं है क्योंकि वो आम औरतों से डिफरेंट थी और हिजाब से मुराद हरगिज़ निकाब या चेहरा कवर करना ऐसा कुछ नहीं है हिजाब एक पर्दा है एक बैरियर है जो दो जगहों को सेपरेट कर देता है हिजाब से मुराद दो चीज़ों को सेपरेट कर देना दोनों चीजें इस तरह से अलग हों कि एक पर्दा और उसकी परली साइड पे आप ना देखें तो हिजाब के परली साइड पे आपको नहीं पता कि कौन सी चीज कैसे कहाँ पर पड़ी हुई है तो हिजाब से ये मुराद है हिजाब से ये मुराद नहीं है कि आप हिजाब अपने ऊपर डालें हिजाब अपने ऊपर नहीं डाला जाता हिजाब दो चीजों के दरमियान में डाला जाता है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेगमात महातोमिन और आम औरतें डिफरेंट हैं उनके दरमियान फर्क है जैसा पर्दा वो करती थी वैसा पर्दा आम औरतों पर फर्ज नहीं अब इसके लिए एक और बात यहाँ पर खास तौर पर जिक्र कर दूँ कि क्यों और कहाँ से ये बात साबित होती है की टू को देख लेते हैं इसके लिए। इस आयत में यहाँ पर इस आयत को पढ़ते हैं इनके बाद मजीद औरतें तुम्हारे लिए हलाल नहीं हैं और ना ये कि इनकी जगह और बीवियाँ ले आओ अगरचे तुम्हें इनका हुसन पसंद आए मगर तुम्हारी कनीजें जो तुम्हारी मिल्क में हो और अल्लाह हर चीज़ पर निगहबान है यहाँ पर नबी करीम वसल्लम से बात की जा रही है उनको कहा जा रहा है कि आपको किसी का हुसन कितना भी पसंद आए आप अब इसके अलावा मजीद निकाह नहीं कर सकते हैं अब हुसन कैसे पसंद आएगा यहाँ पर आज़ाद औरतों की बात हो रही है ग़ुलाम जो होती थी उनके लिए और जो आज़ाद औरतें हैं उनके लिए उनके में फ़र्क है तो जो ग़ुलाम हैं उनके बारे में तो जिक्र है कि वो जो आपकी मिलकियत में हैं उनके अलावा अगर आपको किसी और औरत का हुसन पसंद आए हुसन कैसे पसंद आएगा आज़ाद औरत अगर पर्दा करती है और सुरल एज़ाब के अंदर ही याद में रहेजाब में फिफ्टी थ्री में जिक्र है नबी करीम सल वसम की वेग से रिलेटेड पर्दा का हुक्म आगे सुरल एज़ाब में फिफ्टी में हर एक के लिए हर खातून के लिए और यहाँ पर आज़ाद और गुलाम की अगर हम बात करें तो गुलाम के लिए और बात की जा रही है और अगर आज़ाद औरत का हुसन पसंद आना है उसका चेहरा पसंद आना है तो बिना देखे कैसे क्या खुवात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पर्दा नहीं करती थी क्या आज़ाद खातन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से चेहरे का पर्दा नहीं करती थी यहाँ से भी इस बात के बारे में समझ आ रही है कि खातन क्योंकि चेहरे का पर्दा नहीं करती थी इसलिए उनके हुसन के पसंद आने का जिक्र किया गया है अदरवाइज यहाँ पर उन हुसन के अल्फाज का जिक्र करना बनता नहीं था फिर अगर चेहरा कवर किया हुआ तो फिर उनका हुसन आपको कैसे पसंद आएगा या अच्छा दो सूरतें होती हैं एक तो ये कि आप निकाह की नीयत के साथ किसी का चेहरा देखें और एक चेहरा देखने के बाद निकाह की नीयत हो जाए तो ये वो वाली दूसरी सूरत हाल है जहां पर निकाह का इरादा बाद में होगा पहले चेहरा देखेंगे या हुसन देखेंगे और वो पसंद आएगा हुसन फिर उसकी बिना पर निकाह का इरादा होगा तो ये सारे पॉइंट्स थे अब इतना सारा कुछ जब चेहरे के पर्दे के ख़िलाफ़ जा रहा हो तो मुझे नहीं लगता कि चेहरे के पर्दे को फ़र्ज़ करके ख़्वीन को ये कहना चाहिए कि आप पर्दा नहीं करती हैं तो आप में जाएंगी जहनुमी जहनुमी टाइप मतलब बहुत सारी ऐसी चीज़ें रिसेंटली दो तीन ऐसे वीडियोस देख ली तो बहुत ज़्यादा बुरा लगा कि जो चीज़ फ़र्ज़ भी नहीं है आप उसके ऊपर इतना फ़ोकस क्यों कर रहे हैं और इस सिर्फ़ चेहरे के पर्दे के ऊपर फोकस करने के क्या नुकसान सामने आए इनशाला उसके ऊपर भी डिस्कस करूँगी और वो मे बी इसके बाद नेक्स्ट वाली वीडियो में बल्कि इसी को डिस्कस करेंगे कि चेहरे के पर्दे के ऊपर फोकस करने से क्या चीज़ें जो हैं वो ख़राब हुई हैं या डिसबैलेंस क्रिएट हुआ है तो तब तक के लिए इजाज़त दीजिए अल्लाह हाफ़िज